अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक विद अनदर एक्साइटिंग वीडियो गाइस। आज फिर आप लोगों के लिए एक नई बाइक का रिव्यू लेकर आ गया हूँ। ये जो बाइक है ये ARY की जानिब से ही आती है। मैंने पहले भी ARY की इको 70 का रिव्यू किया था, जिस पर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया था। आप लोगों को वो बाइक काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आई थी और डेफिनेटली यहाँ पर मैं भी रिकमेंड करूँगा आपको कि पाकिस्तान में आने वाली बाइक्स जो लोकल मेड बाइक्स हैं उनको हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए, ताकि पाकिस्तान में एक तो नया टैलेंट भी आ सके, यानी कि नई बाइक्स भी आ सकें और उसके साथ साथ पाकिस्तान की इकॉनमी भी ग्रो कर सके। डेफिनेटली सी बात है कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी बाइक्स आ रही हैं वो जैसे कि डीलक्स आई है, उसके बाद मैंने डीलक्स के रिव्यू किए थे और उसके साथ ग्रेस के रिव्यू किए थे और आज मैं ये आपको ARY की बाइक्स के रिव्यूज़ दे रहा हूँ। तो मेरे ख्याल में ये बाइक्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे एक डिसेंट से डिज़ाइन के साथ भी आ रही हैं, आपको अच्छे फीचर्स भी प्रोवाइड कर रही हैं और उसके साथ साथ आपको परफॉर्मेंस भी हाई दे रही हैं। अब बात करें यहाँ पर इस बाइक के वाले, सबसे पहले आप इसके ग्राफिक्स देख सकते हैं, बहुत अमेजिंग ग्राफिक्स हैं इसके। ब्लैक में भी आप देख सकते हैं, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको ब्लैक कलर के ग्राफिक्स ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं या आपको रेड कलर के अच्छे लग रहे हैं। आपको यहाँ पर कराची किंग का लोगो भी मिल जाएगा। इस बाइक को बनाने के जो इसमें जो ग्राफिक्स हैं वो बेसिकली इसलिए डिज़ाइन किए गए थे कि ताकि ARY जो अपनी टीम है कराची किंग्स की उसको भी काफ़ी हद तक प्रमोट कर सके। यहाँ पर जो है दोनों बाइक्स में यानी कि दोनों कलर्स में एक जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि इनके अलॉय रिम्स का डिफरेंस है। जो ब्लैक कलर की बाइक है उसके अंदर आपको ब्लू कलर के अलॉय रिम्स मिलते हैं, यानी कि ब्लू कलर्स की उसमें कलरिंग मिल जाती है आपको अलॉय रिम्स में। जबकि जो रेड कलर की बाइक है उसके अंदर आपको ब्लू कलर्स के नहीं मिलते, जबकि रेड कलर के उसमें अवेलेबल हैं। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों मॉडल्स के अंदर। आप चाहें तो रेड भी ले सकते हैं या आप जो है ब्लैक भी परचेज़ कर सकते हैं। अब बात करें इनके स्पेशल फीचर्स की कि इस बाइक में हमें स्पेशल फीचर्स क्या क्या मिल जाते हैं, तो गाइस इसमें हमें सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन मिल जाती है और उसके साथ साथ अलॉय रिम्स तो मिल जाते हैं विद कलरिंग के साथ, और उसके साथ साथ 6 प्लाई के टायर्स मिलेंगे हमें। आपको यहाँ पे बताता जाऊँ कि जो 70 की नॉर्मल बाइक्स आती हैं वो 4 प्लाई के टायर्स के साथ आती हैं, लेकिन ये बाइक्स जो ARY की जानिब से लॉन्च हो रही हैं इनमें सबसे ज़्यादा खासियत यही है कि ये 6 प्लाई के टायर आ रहे हैं, यानी कि आपको रोड ग्रिप भी काफ़ी बेटर मिलेगी, पिकअप भी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। बात करें डिस्प्लेसमेंट के हवाले से 78 क्यूबिक की जो है इस बाइक की डिस्प्लेसमेंट है। नॉर्मली जो 70 आती है वो 72 क्यूबिक डिस्प्लेसमेंट से आती है, तो ये बाइक आपको 78 क्यूबिक डिस्प्लेसमेंट से आ रही है। तो डेफिनेटली सी बात है कि आपको परफॉर्मेंस थोड़ी बेटर देखने को मिलेगी, आपको पिकअप भी बेटर मिलेगी और परफॉर्मेंस भी ज़्यादा मिलेगी। बात करें इस बाइक की एवरेज के हवाले से, तो ये बाइक जो है आपको ऑलमोस्ट जो एवरेज देगी वो 60 तक एवरेज देने की सलाहियत रखेगी। एक और चीज़ जो इस बाइक में मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है वो है इसका सीट्स का पोस्चर और सीट्स का जो है इसकी कंफर्ट। इसकी जो सीट्स हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल हैं और सॉफ्ट सीट्स हैं, आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देंगी। सीट्स के हवाले से भी आप ज़्यादा डिसअपॉइंट नहीं होंगे, यानी कि अगर आप लंबे रूट पे भी सफ़र करते हैं तो आपको एक बेटर एक्सपीरियंस मिलने वाला है। अब बात करें मीटर साइड से, तो मीटर साइड में आप देख सकते हैं एक साइड पे हमें जो है वो स्पीडोमीटर दिया गया है लेफ़्ट साइड पे, और राइट साइड पे आपको दिखाता जाऊँ तो गेयर्स इंडिकेटर्स की ऑप्शंस हैं और उसके साथ साथ आपको लेफ़्ट राइट इंडिकेटर्स की ऑप्शन भी दी गई है। उसके साथ बात करें यहाँ पर इसके लेफ़्ट हैंडल बार की जानिब, तो लेफ़्ट हैंडल बार में वही हमें हाई बीम लो बीम की ऑप्शंस अवेलेबल हैं। उसके नीचे हमें इंडिकेटर्स मिल जाते हैं और उसके नीचे हमें हॉर्न दिया गया है। राइट साइड पे जो है हमें प्यारा दुलारा सा अपना सेल्फ स्टार्ट का रेड कलर का बटन दिया गया है, जिसे जो जस्ट 1 क्लिक पे जो है वो स्टार्ट हो जाता है। बात करें इंजन के हवाले से, तो इंजन मैंने आपको बता चुका हूँ, यहाँ पे एक नॉर्मल सा ओवरहेड कैम का इंजन लगाया गया है जो कि 78 क्यूबिक डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस करता है। तो आपको परफॉर्मेंस भी थोड़ी सी हाई मिलने वाली है, रनिंग भी बेटर होगी, पिकअप भी अच्छी होगी और एवरेज भी आपको इस बाइक में काफ़ी ठीक ठाक मिलने वाली है। बात करें इस बाइक को आप कहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, तो मुल्तान में रहते हुए आप इसको जो परचेज़ कर सकते हैं। मैं मुल्तान के जो ऑथराइज डीलर हैं उनका आपको नंबर शेयर कर रहा हूँ स्क्रीन पर, आप उनसे रब्ता करके इसको परचेज़ कर सकते हैं। मज़ीद डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा शोरूम की लोकेशन, ताकि आपको कोई भी मिस ना हो सके और आप मुल्तान में इसको बआसानी से परचेज़ कर सकें। अब बात करते हैं फाइनली मेन पॉइंट की जानिब, जो कि है प्राइस को लेकर। तो गाइज़ आपको बताते जाऊँ कि जो इस बाइक की प्राइस है वो 72,000 है। आपकी स्क्रीन पर भी आ रही होगी 72,000 इस बाइक की प्राइस है। अगर आप इसे मुल्तान में लेना चाहते हैं तो आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी डिटेल मौजूद है, आप जाके चेकआउट कीजिए, उनसे रब्ता कीजिए और अपने लिए एक बेस्ट बाइक को चूज़ कीजिए।
फाइनल ओपिनियन दूंगा इस बाइक के हवाले से तो मैं यही कहूँगा कि पहली बात तो यह कि पाकिस्तान में आने वाली इन बाइक्स को प्रमोट करना चाहिए हमें, और ये काफ़ी डिसेंट से डिज़ाइन के साथ आ रही हैं, लुक्स बड़ी अच्छी हैं इनकी, हमें सेल्फ स्टार्ट जैसी ऑप्शन भी मिल जाती है, उसके साथ साथ हमें अलॉय रिम्स काफ़ी खूबसूरत से मिल जाते हैं। तो और जो ओल्ड एज पीपल्स हैं जिनके लिए बड़े मसाइल थे किक के हवाले से कि भाई किक बाइक लेते थे तो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ होते थे उनको स्टार्ट करने में, तो अब वो इस कैटेगरी की बाइक को यानी कि 70 सीसी कैटेगरी की बाइक को एक चीप प्राइस के अंदर होंडा 70 से भी सस्ती प्राइस के अंदर वो बाइक ये ले सकते हैं, जिसमें उनको सेल्फ स्टार्ट जैसी ऑप्शन अवेलेबल होगी और वो बासानी अपनी बाइक को स्टार्ट कर सकते हैं और एक खूबसूरत डिज़ाइन को भी इंजॉय कर सकते हैं। तो क्या कहना है आपका इस बाइक के बारे में, और आपको इसमें से कौन सा कलर ज़्यादा फेवरेट लगा है नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हम इंशाल्लाह किसी अगली वीडियो में मिलेंगे। उसके साथ साथ आपको ये बताते जाऊँ कि अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई नई वीडियो आपसे मिस ना हो। तो टेक केयर ऑफ़ यू, बहुत बहुत अपना ख्याल रखिएगा, रमज़ान के रोज़े रखते रहें, अपना बहुत बहुत ख्याल रखें और हमें दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।